हेलो दोस्तों, इंजन पॉलिशिंग करने से पहले अच्छे से धुलाई होती है। फिर उसके बाद एयर से सारे जो पानी होते हैं उसको सुखाया जाता है। उसके बाद देख सकते हैं वीडियो में इंजन कोटिंग का स्प्रे किया जा रहा है, केमिकल जो है। और अब देख सकते हैं कि जितनी वायरिंग है सब पर काफ़ी स्मूथली किया जा रहा है। देख सकते हैं आप वीडियो में कितनी शाइनिंग होती जा रही है। दोस्तों काफ़ी अच्छी चीज़ ये है, आपके पास कार है दोस्तों, आप भी करा सकते हैं। लाइक करें, फॉलो करिए मुझे।